अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज हारिस पाशा वेलकमिंग यू ऑल वंस अगेन टू माय चैनल एचआर न्यूट्रिशन। तो आते हैं आज के कंटेंट की तरफ कि आज का बेसिकली कंटेंट क्या है। तो आज का हमारा ये कंटेंट है कि डिफरेंट लोग हमसे ये क्वेश्चन पूछ रहे थे, डिफरेंट न्यूट्रिशनिस्ट हमसे ये क्वेश्चन पूछ रहे थे। ऑन ड्यूटी न्यूट्रिशनिस्ट दे आर लिटरली सिटिंग ऑन देयर सीट्स कि आप स्टेथोस्कोप क्यों पहनते हैं, हमारे न्यूट्रिशन फील्ड के अंदर स्टेथोस्कोप का क्या काम है, और हिस्ट्री लेते वक्त आप बेसिकली स्टेथोस्कोप क्यों यूज़ कर रहे होते हैं, डिफरेंट मेडिकल कैंप्स करते वक्त स्टेथोस्कोप आप क्यों यूज़ कर रहे होते हैं, डिफरेंट पेशेंट्स को चेक करते वक्त, डिफरेंट पेशेंट्स का फिजिकल एग्जामिनेशन करते वक्त एक स्टेथोस्कोप का क्या काम है। तो उस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए आज की वीडियो मैं बना रहा हूँ यहाँ पर, और इसके अंदर मैं ब्रीफली एक्सप्लेन करूँगा कि स्टेथोस्कोप हमारा एक डिफरेंट टूल्स की तरह एक जनरल टूल है जो कि हम एक हिस्ट्री रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ कर रहे होते हैं। मेरे जो स्टूडेंट्स हैं वो इस बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से जानते हैं, और उनको भी मैं एक स्टेथोस्कोप रेफ़र करता हूँ कि जब भी आप किसी बंदे की फिजिकल एग्जामिनेशन कर रहे हो, जब भी आप एक बंदे के चेस्ट एग्जामिनेशन कर रहे हो, जब भी आप बंदे की कार्डिक एग्जामिनेशन कर रहे हो, जब भी आप एक बंदे की प्लूरल एग्जामिनेशन कर रहे हो, तो स्टेथोस्कोप को ज़रूर वेयर करें। स्टेथोस्कोप को वेयर करने का वही मकसद है जैसे कि हम डिफरेंट टूल्स को इस्तेमाल कर रहे होते हैं। जैसे कि एक वेट मशीन है, हम एक जनरल एथोपोमेट्रिक्स वगैरह के अंदर वेट स्केल को यूज़ करते हैं, हाइट स्केल को यूज़ करते हैं। उसके हाइट स्केल को हम किसी बंदे को देख कर डायरेक्टली उसकी हाइट का एस्टिमेट नहीं कर सकते, या फिर किसी भी बंदे को ऐसे गोद में उठा के उसका वेट नहीं मेजर करते। हम एक डिफरेंट टूल यूज़ करते हैं जो कि उस स्पेसिफिकली चीज़ के लिए डिज़ाइन किया गया है। हम एंथ्रोपोमेट्रिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वी गो विद द हाइट, वी गो विद द वेट, एंड देन वी फिगर आउट द BMI, और उस BMI को हम निकालते हैं, वो भी हम किसी फॉर्मुलेशन से, किसी कैलकुलेटर वगैरह से कैलकुलेट कर रहे होते हैं। तो इसी तरीके से अब यहाँ पे हमारा एक वेट मशीन क्या है, हमारा टूल है, हाइट स्केल हमारा टूल है। अगर हम स्किन फोल्ड्स मेजरमेंट की तरफ जाते हैं तो जो फैट मेजर है वो एक टूल है। अगर हम फैट एनालाइजर की तरफ जाते हैं जो कि बॉडी फैट मेजर कर रहा होता है हमारी, तो वो हमारा एक टूल है। अगर हम किसी बंदे के वेस्ट सर्कमफ्रेंस ले रहे हैं या फिर हम उसका आर्म सर्कमफ्रेंस ले रहे हैं, हेड सर्कमफ्रेंस ले रहे हैं, उसके अंदर हम क्या यूज़ करेंगे कि इंच स्टेप यूज़ करेंगे। तो इंच स्टेप हमारा वहाँ पे एक टूल है। सिमिलरली डिफरेंट टूल्स की तरह स्टेथोस्कोप भी हमारा एक फील्ड के अंदर एक टूल की तरह का काम करता है कि अगर हमने किसी बंदे के चेस्ट एग्जामिनेशन करनी है, पर्सनली मैं स्टेथोस्कोप को ही यूज़ करता हूँ वहाँ पे, क्योंकि हम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द हार्ट, डिफरेंट साउंड्स ऑफ द हार्ट को, डिफरेंट ब्रीथिंग पैटर्न्स ऑफ द लंग्स को कभी भी किसी बंदे के सीने पे कान लगा के नहीं सुन सकते यार कि इसके डिफरेंट रिदम्स क्या बताने की कोशिश कर रही हैं। तो अगर हम स्टेथोस्कोप की बात करते हैं, यहाँ पर हमारे पास दो डिफरेंट काइंड ऑफ स्टेथोस्कोप्स हैं। ये रहे। अच्छा, दो डिफरेंट काइंड ऑफ स्टेथोस्कोप के अंदर बेसिक सिमिलरिटी और बेसिक डिफरेंसेस क्या हैं। जो इसके फ्रंट हमारे पास डायफ्राम शो हो रहा है ना, ये वाला, इसको हम कहते हैं चेस्ट पीस। तो बेसिक डायफ्राम चेस्ट पीस हमारे पास हाई फ्रिक्वेंसी साउंड्स वगैरह को मेजर करने के लिए होता है। जैसे डिफरेंट हमारे पास हार्ट बीट्स हैं, डिफरेंट हमारे पास लंग साउंड हैं, और जो पीछे वाला हिस्सा है ना, इसका यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो ये छोटा वाला बल्ब हमारे पास है ना, इसको हम कह रहे होते हैं मिनी डायफ्राम, या फिर ये हमारा यूज़ हो रहा होता है एज अ बेल। ये यहाँ पे यूज़ किस लिए हो रहा होता है कि हम यहाँ से लो फ्रिक्वेंसी साउंड्स वगैरह को मेजर कर रहे होते हैं, लो फ्रिक्वेंसी साउंड्स को हियर कर रहे होते हैं। बेसिकली ये यहाँ पर हमारा यूज़ होता है बच्चों के लिए, ठीक है, ज़्यादातर ये बच्चों के अंदर यूज़ हो रहा होता है। या फिर हमने ये एओर्टिक साउंड, हम अगर यहाँ पे थ्रोट एग्जामिनेशन कर रहे होते हैं या फिर एओर्टिक साउंड को मेजर कर रहे होते हैं, या फिर हम किसी किस्म के यहाँ पे और चीज़ को यहाँ पे किसी पल्पेशन को मेजर करते हैं जो कि हमारे पास लो फ्रिक्वेंसी एरिया होता है, तो हम इसके लो फ्रिक्वेंसी बेल को यूज़ कर रहे होते हैं, और हाई फ्रिक्वेंसी के लिए हम हाई फ्रिक्वेंसी डायफ्राम या फिर बल्ब को यूज़ कर रहे होते हैं। तो बेसिकली ये एक चीज़ थी, इसके अंदर डिफरेंस वगैरह। तो अब आते हैं कि स्टेथोस्कोप को यूज़ करने के तरीका क्या होता है, और इसके हम इसको यानी कि इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे होते हैं फील्ड ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर। हम जब चेस्ट एग्जामिनेशन की बात करते हैं तो चेस्ट एग्जामिनेशन के अंदर बेसिकली मैं दो चीज़ों की बात करूँगा। दो चीज़ों के अंदर क्या होते हैं, एक हमारा हार्ट आ जाता है, एक हमारा लंग्स आ जाते हैं। हार्ट का जब हम बात कर रहे हैं तो हार्ट के अंदर अगर हम यहाँ पे देखें तो ये मेरे राइट साइड है और ये मेरी लेफ्ट साइड है। राइट साइड के अंदर सबसे पहले हमारे पास आता है एओर्टा, लेफ्ट साइड के ऊपर हमारे पास क्या आ रहा होता है, पल्मोनरी आर्टरी। यहाँ पर राइट साइड के ऊपर हमारे पास क्या चीज़ आ रही होती है, यहाँ पर आ रही होती है हमारे पास ट्राइकस्पिड वॉल्व, और यहाँ पर आ रहा होता है हमारे पास डाइकस्पिड वॉल्व। चार डिफरेंट साउंड्स तो हम लोगों ने अभी यहाँ पे देख लिए हैं। दो हमारे पास ICS नंबर 2 राइट पे है, दो हमारे पास ICS नंबर 2 लेफ्ट पे हैं। दो हमारे पास यहाँ पर ICS नंबर 5 के ऊपर है राइट पे, और दो हमारे पास है ICS नंबर 5 पे लेफ्ट पे, ठीक है। इनको हम डिफरेंट यानी कि पॉइंट्स के तौर पे यूज़ कर रहे होते हैं। अब हम अगर लंग्स एग्जामिनेशन की बात करते हैं तो लंग्स एग्जामिनेशन के अंदर हमारे पास कौन सी चीज़ आ रही होती है। लंग्स एग्जामिनेशन को हमेशा हम अपर द क्लेविकल स्टार्ट कर रहे होते हैं, जिसको हम पॉइंट नंबर 1 बोल रहे होते हैं। अपर द क्लेविकल पोर्शन यहाँ पर से हम स्टार्ट करते हैं, पॉइंट नंबर 1, पॉइंट नंबर 2 ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द क्लेविकल। उसके बाद यहाँ पे क्लेविकल नंबर, यहाँ पर नीचे आता है हमारे
हमारे पास ICS नंबर 2 के अंदर हम यहाँ पर यूज़ कर रहे होते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा पॉइंट नंबर 3 लाई करता है। ICS नंबर 4 के ऊपर हमारे पास पॉइंट नंबर 4 लाई करता है। सिमिलरली इस तरीके से इस पैटर्न के अंदर ये जाता रहता है। एक जिगजैग फॉर्म के अंदर, वेव फॉर्म के अंदर हमारे पास लंग एग्जामिनेशन हो रही होती है। अब हम बात करते हैं कि इस पार्ट ऑफ द बॉडी की, इस पार्ट ऑफ द बॉडी को हम बोल रहे होते हैं एंटीरियर पार्ट ऑफ द बॉडी, और बैक वाले को बोल रहे हैं पोस्टीरियर पार्ट ऑफ द बॉडी। हमारे पास एंटीरियर पार्ट ऑफ द बॉडी के ऊपर जो हिस्ट्री कलेक्ट होती है ये बिल्कुल ही एक क्लियर साउंड्स के तौर पे कलेक्ट होती है, और जो पोस्टीरियर साउंड्स होते हैं, पोस्टीरियर हमारी साइड होती है, वहाँ से भी हम जो हिस्ट्री रिकॉर्ड कर रहे होते हैं वो भी बिल्कुल क्लियर हो रही होती है, डिपेंडिंग अपॉन द सेम रिदम्स। लेकिन एक चीज़ का सिर्फ डिफरेंस होता है, जो यहाँ पे राइट साइड है वहाँ पे वो लेफ्ट साइड होती है, और जो वहाँ पे लेफ्ट साइड है वहाँ पे वो राइट साइड होती है। लेकिन अगर हम बैक के हिसाब से देखें तो हमारे पास साइड शिफ्ट डायरेक्टली कर जाती है, लेकिन अगर हम इस हिसाब से देखें तो वहाँ पे हमारे पास दोनों पोर्शंस डिफरेंट हो जाते हैं, तो जैसे कि अभी हम नॉर्मली मेजर कर रहे होते हैं। तो बात यहाँ से कहाँ पे आ गई है कि हमारे पास जितने भी चीज़ें हम एक फील्ड के अंदर यूज़ कर रहे होते हैं, बीइंग अ डॉक्टर, बीइंग अ न्यूट्रिशनिस्ट, बीइंग अ डाइटिशियन, जितनी भी चीज़ों को हम यूज़ कर रहे होते हैं फॉर द फिजिकल असेसमेंट ऑफ अ बॉडी, अगर हम एक टॉर्च को भी यूज़ कर रहे होते हैं ना, फॉर एग्जांपल फॉर कैलकुलेटिंग द स्कैल्प काउंट और द मेम्ब्रेनस काउंट, या फिर हम देख रहे होते हैं कि हमारे हेयर की शाइन कैसी है, फॉर डिटरमिन द कंटेंट ऑफ द विटामिन E, विटामिन B12। तो इस तरीके के जितने भी हमारे पास टूल हैं, अगर यहाँ पे हम B12 मेजर कर रहे होते हैं शाइन के थ्रू, तो वो हमारे पास आ रही होती है एक टूल। टॉर्च इज़ ऑल्सो अ टूल व्हेन यूजिंग इन अ फिजिकल एग्जामिनेशन। किसी भी चीज़ को अगर हम फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर यूज़ कर रहे होते हैं तो वो हमारे पास टूल है। मैं खुद इन सब चीज़ों को कैरी करके किसी एग्जामिनेशन रूम के अंदर जाता हूँ, या फिर किसी पेशेंट की हिस्ट्री कलेक्ट करने के लिए मैं वहाँ पर जा रहा होता हूँ, तो अपने साथ तमाम बेसिक असेंशियल टूल्स को रख रहा होता हूँ जो कि हमारे पास रिक्वायर होते हैं। अभी मैंने सिर्फ एक टूल की डेमोन्स्ट्रेशन बताई है, और वो भी मैंने कम्प्लीटली नहीं बताई ड्यू टू द शॉर्टेज ऑफ द टाइम एंड द शॉर्टेज ऑफ द वीडियोस लेंथ। और लेकिन बाकी हमारे पास काफ़ी ज़्यादा और चीज़ें हैं डिस्कस करने के लिए, वो हम साथ साथ वीडियो के अंदर डिस्कस करते रहेंगे। तो आज का टॉपिक सिर्फ यहीं पर ही कि जितनी भी एक डॉक्टर अपने साथ एसेसरीज रखता है, या फिर कितनी भी चीज़ें यूज़ हो रही होती हैं फिजिकल एग्जामिनेशन में, हिस्ट्री एग्जामिनेशन के अंदर, या फिर किसी भी तरह के उसके डिजीज़ एग्जामिनेशन के अंदर, या फिर डिजीज़ फिगरिंग आउट के अंदर, तो हर उस चीज़ को खुदारा हम टूल के तौर पे ले रहे होते हैं, एक टॉन्ट के तौर पे नहीं ले रहे होते कि आप फॉर एग्जांपल डॉक्टर हारिस की चीज़ें क्यों यूज़ कर रहे होते हैं, या फिर हमने कभी नहीं देखा, आपने कभी नहीं देखा, आपने कभी यूज़ नहीं किया, तो इनको यूज़ करना स्टार्ट कब करना है आप लोगों ने। आप सिंपली एक पेशेंट के ऊपर डिपेंड नहीं कर सकते कि आप उससे पूछेंगे आपको कोई किसी किस्म का लंग्स डिसऑर्डर है, वो क्या करना, नहीं, क्योंकि उसको नहीं पता यार। अगर उसको पता होता तो वो खुद डॉक्टर ना होता। वो आपके पास किस लिए आ रहा है, क्योंकि वो एक चीज़ के बारे में उसको नहीं पता, वो आपसे पूछने के लिए आ रहा है उस चीज़ के बारे में। अगर उसको अपने हार्ट की एरिथमिया के बारे में नहीं पता कि उसके हार्ट के अंदर रिदम किस फॉर्म के अंदर आ रही है, उसके हार्ट के अंदर जो साउंड है वो किस फॉर्म के अंदर आ रही है, उसके कौन से ट्राइकस्पिड वॉल्व के अंदर मसला आ रहा है, उसके डाइकस्पिड वॉल्व के अंदर मसला आ रहा है, उसकी पल्मोनरी आर्टरी के अंदर मसला आ रहा है, उसकी एओर्टिक पोर्ट के अंदर मसला आ रहा है, किस जगह पे उसके इशू आ रहा है, वो आपने फिगर आउट करना है। और कैसे फिगर आउट करेंगे? विद द हेल्प ऑफ अ स्टेथोस्कोप। मेरे तमाम स्टूडेंट्स को इस बारे में अच्छे तरीके से पता है, जिनको मैं गाइड करता हूं कि अपने साथ स्टेथोस्कोप रखा करें, क्योंकि इट्स अ टूल फॉर यू। हर किस्म की फिजिकल एग्जामिनेशन के लिए, हिस्ट्री रिकॉर्डिंग के लिए स्टेथोस्कोप एक असेंशियल टूल है आपके लिए। जैसे डिफरेंट टूल्स हैं, वेट मशीन के बगैर आप वेट नहीं मेजर कर सकते, हाइट स्केल के बगैर आप एग्जैक्ट हाइट डिटरमिन नहीं कर सकते, BMI फार्मूला एंड कैलकुलेटर के बगैर आप BMI नहीं कैलकुलेट कर सकते, आइडियल वेट नहीं निकाल सकते। इसी तरीके से आप टॉर्च के बगैर थ्रॉट एग्जामिनेशन नहीं कर सकते, आप एक स्टेथोस्कोप के बगैर डिफरेंट पल्पेशंस ऑफ द बॉडी को नहीं मेजर कर सकते। तो इन सब चीज़ों के हिसाब से हम अगर चलें तो हमारे एक जनरल फिजिकल असेसमेंट टूल किट बनती है, जो कि हमारे पास डिफरेंट चीज़ों के ऊपर कंसिस्ट करती है, कंप्राइज करती है। तो आज की वीडियो आई होप यहीं तक ही काफ़ी है, और अगर किसी किस्म का कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। सो दिस इज़ योर होस्ट हारिस राशिद फॉर टुडे।